So, dear students, a very good afternoon. We have started the Indian Contract Act 1872. I hope all the students are ready with your notebook and pen. So, shortly I will start sharing my screen. First, let me tell you about your roll numbers. Some students are still asking about their roll numbers. So this is to notify that shortly we are going to give you roll numbers. Okay. Your attendance is automatically taken by Zoom. That's why I'm not sharing the attendance. I am sharing my screen. आपको बोलना है कि स्क्रीन मेरा दिख रहा है कि नहीं दिख रहा. I will just share. I hope you can see my screen. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Thank you very much. So the Indian Contract Act 1872. Okay. Okay. The Indian Contract Act 1872, this is the name of your topic. In the previous session, we have discussed about the introductory part of the Indian Contract Act 1872. We have seen some basic concepts. The Indian Contract Act 1872, it was enforced and it was enacted. Two dates I have given. It was enacted on 25th April 1872 and it was enforced from 30th September 1872. 25th April and September 1872. These two dates are very important. 15th of September, let me correct, 15th of September 1872. So Section 2H of the Indian Contract Act 1872 defines contract as an agreement enforceable by law is a contract. In the previous session, we have also seen about agreement, which is defined as Section 2E. Agreement simply means when the proposal gets accepted, it becomes an agreement. The definition is given under Section 2E of the Indian Contract Act 1872. So agreement ka kya hai? Every promise or set of promises forming consideration for each other. और सिंपली मीनिंग क्या होता है उसका व्हेन द प्रपोजल इज एक्सेप्टेड इट बिकम्स एन एग्रीमेंट. ठीक है. सो दिस इज अबाउट योर एग्रीमेंट. प्रॉमिस उन्होंने जो बोला है और जो एक्सेप्टेंस है उसको सेक्शन 2B के अंदर डेफिनेशन दिया है. ठीक है. ऑफर सबसे पहला था. ऑफर सिंपली मीन्स प्रपोजल. प्रपोजल मीन्स ऑफर. दीज आर द टू वर्ड्स. When a person made a proposal, when he signifies to another his willingness to do or abstain from doing anything,
कोई चीज काम करना उसको और कोई चीज काम नहीं करना उसको एब्सटेन बोलते हैं. एब्सटेन मीन्स नॉट टू डू. सो आप कॉन्ट्रैक्ट कोई काम करने का भी कर सकते हैं, कोई काम मत करो ऐसा भी आप लोग बोल सकते. समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है. यस सर. सो एग्रीमेंट मीन्स ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस. उसको ऑफर जो रहता है वो फर्स्ट स्टेप रहता. अब ये कॉन्सेंसस एड एडम जो बोला है इसका मतलब होता आइडेंटिटी ऑफ माइंड. आइडेंटिटी ऑफ माइंड यानी दो जो पार्टी है मिनिमम उसको कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज बोलते हैं, प्रोमिसर एंड प्रोमिसी. तो उनके जो ब्रेन में है एक ही बात चलना चाहिए. फॉर एग्जाम्पल आई वॉन्ट टू सेल अ पर्टिकुलर प्रोडक्ट से दिस पे. सो अदर पार्टी शुड ऑल्सो थिंक इन दैट वे that he or she has to purchase this pen only, not the other product. उसको identity of mind बोलते. क्या बोलते? Identity of mind. ठीक है. So identity of mind means when both of the parties agree upon the same thing in the same sense. उसको identity of mind बोलते. उसके बाद हमने देखे कि agreement से अगला step रहता कि when an agreement is enforceable by law, तो वो contract बनता. यानी सब agreement contract नहीं बनते लेकिन agreement से ही contract बनता. Now why all agreements are not contract but all agreements all contracts are agreement but all agreements are not contract. ऐसा क्यों बोलते? क्योंकि agreement may be legal हो सकता, illegal भी हो सकता. तो एग्रीमेंट इफ इट फुलफिल्स ऑल द एसेंशियल एलिमेंट्स, इफ इट इज इनफोर्सिएबल. इनफोर्सिएबल मींस व्हेन इट इज मैंडेटरी, व्हेन इट इज कंपलसरी टू बी फॉलोड, उसको हम बोलते हैं इनफोर्सिएबल. फोर्स करना, आपको मानना ही पड़ेगा. तो कॉन्ट्रैक्ट का डेफिनेशन बहुत अच्छा दिया उन्होंने, एग्रीमेंट प्लस एनफोर्सेबिलिटी बिफोर लॉ. बिफोर मतलब पहले नहीं होगा, बिफोर मतलब के सामने होगा यहाँ पे, इन द आईज ऑफ लॉ. ठीक है. तो एग्रीमेंट, सो लीगल ऑब्लिगेशन जो सारी एलिमेंट्स आ गए तो ही वो कॉन्ट्रैक्ट बनता. कितने लोगों को समझ में आया कि एग्रीमेंट्स जो रहता वो सब एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट नहीं रहता अनलेस इट इज एनफोर्सिबल बाय लॉ. ठीक है. अब इसके एसेंशियल्स क्या क्या है, इसके एसेंशियल्स क्या क्या है, व्हाट आर द एसेंशियल एलिमेंट्स, दे आर डिस्कस अंडर सेक्शन 10 of the Indian Contract Act 1872. Section 10 के अंदर बोला है कि कब contract जो रहता वो valid बनता. तो they have given some essential elements, जिसमें से कुछ important जो elements है which are discussed. Now these are not the exclusive list, these are the important list. कौन कौन से elements which are necessary to, there must be minimum two parties. कौन से two parties है? Minimum two parties. हमने देखे से पहले, right? उसको बोलते हैं हम promisor and promisee. क्या बोलते हैं उसको? Promisor and promisee. ठीक है. Promisor is a person making the promise and promisee is a person whom the promise is made. ठीक है. तो वो दो पार्टी मिनिमम चाहिए. अलोन पर्सन नॉट मेक कॉन्ट्रैक्ट. यू कैन प्रॉमिस योरसेल्फ नो प्रॉब्लम बट दैट नॉट गोइंग टू बी अ कॉन्ट्रैक्ट. नेक्स्ट इज ऑफर एंड एक्सेप्ट. सेक्शन वे डिफाइंस ऑफर दैट इज प्रपोजल एंड एक्सेप्टेंस विच इज डिफाइंड अ सेक्शन 2B. प्रपोजल मीन्स एन ऑफर मेड बाय वन पर्सन टू अनदर पर्सन. इट मस्ट बी एक्सेप्टेड by the other party with all the terms and conditions as mentioned in the proposal. उसको हम acceptance बोलते. क्या बोलते? Acceptance. उसके बाद में intention to create legal relationship. Intention to create legal relationship. Intend से बना intention. Intend का मतलब होता कोई चीज की नियत करना, कोई चीज का इरादा करना. ठीक है. So intention to create legal relationship means there must not be
intention to create personal relationship. Suppose you have invited your friend for your birthday party. You have invited your friend for your birthday party and he has not come. So this is not a business. Or so there is not going to sir, you are on mute. Okay, thank you very much. There was some disruption in network. इसके लिए मैंने दो co-host बनाया. You can speak. अभी देखो जरा सा. हम भी बोल सकते. Can you see? Screen में तो वापस करना पड़ेगा. Yes, sir. I need to share my screen again. Just give me a minute. See, it will take some time. Till that, I will continue. Yes, sir. ये देखो जरा सा minimum two parties देखे हमने. उसके बाद में हमने देखे offer and acceptance, intention to create legal relationship. उसके बाद देखे हमने capacity of party. Section 11 it says a person should be capable of entering into a contract. ठीक है. So can you repeat the point? See, I will repeat. Just give me a minute. I will repeat all the points. I am just sharing my screen. It will take some time. See, we have seen that when a contract is said to be valid. So a contract is said to be valid when it fulfills all the essential elements as discussed under section 10 of the Indian Contract Act 1872. So, uske andar they have discussed 10 essential elements. They have discussed 10 essential elements. Theek hai. I hope my screen is being shared. It will take a minute. स्क्रीन आ रहा है ना मेरा. ओके आ गया. ठीक. हाँ ये देखो. ओके थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. इफ इट इज पॉसिबल टेक द स्क्रीनशॉट ऑफ दिस स्लाइड. ठीक है. टेक द स्क्रीनशॉट ऑफ दिस स्लाइड. Okay, sir. Okay, thank you. Now this is your homework or assignment number one. The question is essential elements of a valid contract. This is given in the slide only. Okay. Okay. Hello, am I audible? Yes, sir. What is the 9 and 10 point of essential elements? Can you say or show the slide of that window? Yes. अभी देखो इसमें से we have discussed first, second, third. इसमें से जो 6 नंबर का है ना वो थोड़ा पहले लिया मैंने बिकॉज एज पर लॉजिक इट शुड कम फर्स्ट. ये स्लाइड में थोड़ा बाद में दिया.
सिक्स नंबर का कैपेसिटी उसमें जो दिया है. नाउ व्हेन अ पर्सन इज सेट टू जस्ट गिव मी अ मिनट. व्हेन अ पर्सन इज सेट टू बी क्वालिफाइड टू एंटर इनटू अ कॉन्ट्रैक्ट. Just give me a minute. I will just stop my sharing screen. Now, when a person is said to be okay. I will again share my screen. Okay. Now it's better. A person is said to be enter into a contract as a capable. A person is said to be competent to enter into a contract when he is not minor of unsound mind and disqualified. ठीक है? तो person minor नहीं होना चाहिए. Person should not be of unsound mind and person should not be disqualified. Disqualified में कौन-कौन है? Insolvent, alien enemy, then corporations are there. These are the persons who are disqualified. For example, company or corporation, when it is disqualified, when it is not authorized by the article of association of the company. ठीक है? उसके बाद में point number 7 जो दिया है, वो लेना चाहिए हमें. Free consent. Consent का मतलब होता मर्जी. Section number 13. When two or more parties agree upon the same thing in the same sense. When two or more parties agree upon the सेम थिंग इन द सेम सेंस. उसको कॉन्सेंसस एट जो अपने आइडेंटिटी माइंड देखे तो उसको वो कंसेंट को फ्री कब होता? व्हेन इट इज नॉट कॉज्ड बाय, व्हेन इट इज नॉट कॉज्ड बाय कॉर्शन, अंडू इन्फ्लुएंस, फ्रॉड, मिस रिप्रेजेंटेशन और मिस्टेक. ये थोड़ा सा आगे आएगा. उसके बाद में लीगलिटी ऑफ ऑब्जेक्ट एंड कंसिडरेशन इज देयर. इट शुड नॉट बी इलीगल, इनमोरल, अगेंस्ट पब्लिक पॉलिसी and writing and registration. थोड़ा सा brief में देख रहे हैं, आगे थोड़ा और detail. हाँ अलग अलग हाँ अलग अलग हाँ थोड़ा सा disturbance है. Just give me a minute. I am again sharing my screen. Baki unmute, maine mute kiya hai sabko. Theek hai. Can you see my screen? Yes, sir. Okay. अभी जो टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है इसका हम लोग अभी हेडिंग देखे. इसका टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का जो है ना वो ऑन द बेसिस ऑफ वैलिडिटी, ऑन द बेसिस ऑफ वैलिडिटी कितने कॉन्ट्रैक्ट है? वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, वाइडेबल कॉन्ट्रैक्ट, वाइड कॉन्ट्रैक्ट, इलीगल कॉन्ट्रैक्ट एंड अनएनफोर्सेबल कॉन्ट्रैक्ट. इतने टाइप्स है इसका. ठीक है, इसका भी स्क्रीन शॉट लेना है आपको. यू हैव टू टेक द स्क्रीन शॉट ऑफ दिस. इसका डिटेल में हम लोग थोड़ा देखेंगे. ऑन द बेसिस ऑफ फॉर्मेशन EIQ, एक्सप्रेस, इंप्लाइड एंड कॉसी कॉन्ट्रैक्ट. ऑन द बेसिस ऑफ परफॉर्मेंस BU, E2, बायलेटरल, U फॉर यूनिलेटरल. E square मतलब इससे दो पॉइंट है, एग्जीक्यूटेड कॉन्ट्रैक्ट एंड एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट. ठीक है, तो टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है ये. अच्छा, अभी आप में से कुछ लोग हैं जो थोड़ा सा नहीं क्या याद करते तो भूल जाते हैं आप लोग. कितने लोगों के साथ आपके साथ ऐसा होता कि यू मेमोराइज एंड यू फॉरगेट आफ्टर सम टाइम सम डेज? तो आप लोगों को मैं मेमोरी टेक्निक बता रहा हूँ. ठीक है, थैंक यू वेरी मच. आई गॉट सम रिस्पॉन्सेस.
अभी एक चीज ऐसा याद रखो कि आपको लॉजिक से कोई चीज याद करना है, लॉजिक से याद करने का, लॉजिक से कैसे याद करने का, अभी कॉन्ट्रैक्ट के जो टाइप्स है उसके मेन तीन पार्ट है, आप लोग सब अपना नोटबुक और पेन लेके लिखो आप लोग, टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। Types of contract. उसमें A लिखना है आपको, A, A लिखना है, A लिखना है, V, V for valid वाला V, V लिखा आपने, अभी उसके नीचे लिखना है आपको वी क्यूब आई यू, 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 वी क्यूब से तीन पॉइंट है वी के, वी वी V, V, V and I. ठीक है, अभी V का मतलब क्या होता उसको हम लोग थोड़ा एलाबरेट करेंगे, अभी जो लोगों को याद करने में प्रॉब्लम आता, तो ऑन द बेसिस ऑफ वैलिडिटी इसको मैंने कैसे याद किया, सिर्फ V से याद किया, V पे मैं क्लिक करूंगा, व्हाट इज V ऑन द बेसिस ऑफ वैलिडिटी, उसके बाद मेरे के सामने आएगा V क्यूब, V का तीसरा पावर V क्यूब आई, वैलिड वाइड वाइडेबल I एंड G। मेमोरी की टेक्निक है उसमें से माइंड मैपिंग है, निमोनिक्स है, गेम लर्निंग थ्योरी है जिसको हम एजुटेनमेंट भी बोलते हैं, एजुकेशन प्लस इंटरटेनमेंट, दैट इज एजुटेनमेंट। So V cube I U, V cube I U mnemonics है, जिसको game learning में मैं बोलूँगा V V V, I and U, आप लोग सब लोग मेरे साथ ऐसा करो, V V V, I and U, थोड़ा सा आपका इन्वॉल्वमेंट जितना ज्यादा रहता है उतना ब्रेन में आपको ज्यादा चांसेस रहते याद रहने, सिर्फ रीड करेंगे आप तो आप भूल जाएंगे, ओनली रीडिंग इज नॉट सफिशिएंट, आपको लिखना है, यू मस्ट राइट, इसलिए मैंने आपको बोला है नोटबुक एंड पेन लेके बैठो आप लोग, कितने लोगों ने लिखा टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट लिखा आपने, आप उसके बाद आपने ए पार्ट लिखा वी, वी मतलब होता है ऑन द बेसिस ऑफ वैलिडिटी, उसके बाद आपने लिखा वी क्यूब आई यू, वैलिड वाइड वायडेबल, आई से इलीगल एंड यू से अनएनफोर्सेबल, तो ये फुल फॉर्म लिखने की जरूरत नहीं आपको, आपको नोटबुक में क्या लिखना है सिर्फ वी लिखना है, उसके बाद में क्या लिखना है आपको वी क्यूब आई यू, वी क्यूब आई यू मतलब ये होता है यहाँ पे लिखा है वैलिड वाइड वायडेबल इलीगल अनएनफोर्सेबल, समझ में आया कि नहीं आया? Yes, sir. अभी इसमें जो है वैलिड का मतलब क्या होता वो हम याद नहीं करेंगे, अभी कभी भी याद रखो डिवाइड एंड रूल, कि ब्रिटिश लोगों ने अपने को बहुत अच्छा फॉर्मूला दिया, एक साथ सब नहीं याद करने का, हमने वी हैव टू अप्लाई दैट लॉजिक दैट स्ट्रेटेजी फॉर आवर स्टडी पर्पस, तो आज के बाद से एक नया मेथड ऑफ स्टडी आपको फॉलो करना, वो है माइंड मैपिंग, उसके बाद निमोनिक्स, गेम लर्निंग थे, इसके अंदर क्या करना है आपको पॉइंट्स के अंदर क्या दिया है वो नहीं याद करना, जैसे कि इससे पहले अपना क्या पॉइंट था एसेंशियल एलिमेंट्स ऑफ अ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, तो इसके पहले 10 पॉइंट्स आपको याद करना, 10 पॉइंट्स याद करने, 10 पॉइंट्स याद करने के बाद फिर आप लोग क्या कर सकते,
उसके अंदर क्या आता, उसको कीवर्ड्स, एक नया मेथड आपको मैं आज दे रहा हूं, है कीवर्ड्स मेथड. यू हैव टू यूज दिस टेक्निक फॉर योर ऑल अदर सब्जेक्ट्स आल्सो. सी स्टूडेंट्स, एवरीबॉडी आस्क यू टू स्टडी, बट वेरी फ्यू पीपल गाइड यू हाउ टू स्टडी. सो इफ यू आर गोइंग टू अटेंड माई लेक्चर्स, यू विल लर्न सम मेमोरी टेक्निक्स. यू नो सम मेमोरी टेक्निक्स आर यूज बाय प्रोफेशनल कोर्सेस लाइक CA, CSC, WA. दोज आर डूइंग क्लासेस, दे यूज मेमोरी टेक्निक्स. जनरली बीकॉम टीचर ऑल्सो डोंट यूज दिस. सो ट्राई टू लर्न दिस टेक्निक, नॉट ओनली फॉर दिस सब्जेक्ट, फॉर योर ऑल subjects in life you have to learn this technique. Okay, itne logo ko samajh mein aaya ke pehle points ke andar kya hai wo yaad nahi karna hai aapko, pehle aapko yaad karna hai ke bhai main topic kya hai, uske main point kya kya hai, uske baad aapko fir uske andar detail mein kya jaate wo keywords se yaad karna hai. To aap log jo read karte hai na, valid contract ka matlab kya hota, एक पैराग्राफ पढ़ेंगे, दो पैराग्राफ पढ़ेंगे, वो नहीं पढ़ना है. वो टेक्निक आपको छोड़नी आज के बाद. आज के बाद से एवरी स्टूडेंट ऑफ पूना कॉलेज विल प्रिपेयर हिज और हर ओन नोट्स. और ये आपका मैं जो फोर टॉपिक से हर टॉपिक खत्म होने के बाद आई विल आस्क ऑल माई स्टूडेंट्स टू शो देयर नोट्स. उसको स्कैन करो, उसको मैं अपलोड करने का बोलूंगा आपको. आई विल गिव यू असाइनमेंट. आज मैंने आपको एक असाइनमेंट दिया है, ये वाला क्वेश्चन मैंने आपको दिया है, एसेंशियल एलिमेंट्स ऑफ अ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट. आपका असाइनमेंट सिर्फ एक पेज का है, दिस पेज. ये आपको आपकी हैंडराइटिंग में लिखना है, ठीक है. उसमें मैंने क्या बोला आपको कि पॉइंट ऊपर नीचे हो तो भी चलता. जैसे कि मैंने आपको कैपेसिटी ऑफ पार्टी पहले लिया, उसके बाद फ्री कंसेंट लिया, तो पॉइंट आगे पीछे हो तो नो प्रॉब्लम. आपका होमवर्क एक पेज है, यू हैव टू राइट इन योर ओन हैंडराइटिंग. Sir, I already makes my first lesson notes. Very good. लेकिन ये सब के लिए मैं बोला आपको, you have to prepare this. अच्छा, अभी जो valid contract है, उसका keywords है essential elements. अभी आप बोलेंगे सर एक word की वजह से एक paragraph लिख सकते क्या? तो आप लोग बोलेंगे नहीं लिख सकते. लेकिन आपको मेरे से सीखना है लाइफ में कि एक वर्ड से एक पैराग्राफ कैसा लिखते, एक पैराग्राफ की वजह से एक पेज कैसा लिखते, और उसको 3-4 पेजेस भी कन्वर्ट कैसा करते विद द हेल्प ऑफ कीवर्ड्स. बट इट रिक्वायर्स प्रैक्टिस, इट रिक्वायर्स रिवीजन, इट विल टेक सम टाइम. बट डेफिनेटली इफ यू लर्न दिस टेक्निक, बिलीव मी, दिस मेमोरी टेक्निक विल हेल्प यू टू क्लियर एनी एग्जाम. इट विल हेल्प यू, डेफिनेटली हेल्प. तो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट का मीनिंग क्या होता, एक ही वर्ड मैंने बोला आपका, एसेंशियल एलिमेंट्स. नाउ हाउ टू एलिबरेट, अ कॉन्ट्रैक्ट इज सेड टू बी वैलिड व्हेन इट फुलफिल्स ऑल द एसेंशियल एलिमेंट, ऑल द एसेंशियल एलिमेंट्स एज डिस्कस्ड अंडर सेक्शन 10 ऑफ द इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1870. समझ में आया कि नहीं आया? उसके बाद में वायोडेबल कॉन्ट्रैक्ट. वायोडेबल कॉन्ट्रैक्ट का कीवर्ड क्या है? उसका कीवर्ड है वन पार्टी. कितने लोगों ने लिखा वायोडेबल कॉन्ट्रैक्ट, उसके आगे लिखा वन पार्टी. वन नंबर में लिख सकते आप, जो डिजिट आता ना, डिजिट वन, ONE. आपने नहीं लिखा तो भी चलता. अब वायोडेबल कॉन्ट्रैक्ट का वन पार्टी, इससे क्या मतलब हुआ? अ कॉन्ट्रैक्ट इज सेड टू बी वायोडेबल व्हेन इट इज एनफोर्सेबल at the option of one or more parties there too, but not at the option of other or others. ये एक पैराग्राफ है जो आपको थोड़ा थोड़ा समझ में आए. वायडेबल कॉन्ट्रैक्ट का मतलब क्या होता, कि दो पार्टी में से एक पार्टी को ये हक दिया जाता कि वो चाहे तो कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड आगे कंटिन्यू कर सकता, या वो चाहे तो कॉन्ट्रैक्ट को छोड़ सकता. कब छोड़ सकता? अगर उसके साथ में आपने जबरदस्ती किया, there was force, उसको फोर्स किया गया. जो फ्री कंसेंट देखे ना हमने, फ्री कंसेंट, कॉर्शन, CORCION, कॉर्शन मतलब होता थ्रेटनिंग टू एनी पर्सन बाय एनी मीन्स. अभी ए ने बी के हेड पे गन रख दिया और बोला के साइन कर, बी ने साइन कर दिया.
अब बी कोर्ट में जाके बोल सकता कि माय कंसेंट वाज नॉट फ्री, आई वांट टू कैंसिल द कॉन्ट्रैक्ट. तो हियर बी कैन कैंसिल द कॉन्ट्रैक्ट, नॉट ए. उसको वायडेबल कॉन्ट्रैक्ट होता है. अ कॉन्ट्रैक्ट इज सेड टू बी वायडेबल व्हेन इट इज इनफोर्सेबल एट द ऑप्शन ऑफ वन और मोर पार्टीज देयर टू, बट नॉट एट द ऑप्शन ऑफ अदर और अदर्स. दोस्तों क्या बोलते हैं, वायडेबल कॉन्ट्रैक्ट. वैलिड कॉन्ट्रैक्ट का आप सेक्शन 10 भी लिख सकते हैं. सेक्शन 10 वायडेबल का सेक्शन 2I स्मॉल में है. वाइड कॉन्ट्रैक्ट का सेक्शन 2J. वाइड मतलब होता जीरो. आप बोलेंगे सर और जीरो से कैसा वाइड लिख सकते हैं. कितने लोगों ने नल एंड वाइड ये वर्ड सुना है, नल एंड वाइड, मतलब उसकी कोई हैसियत नहीं रहती, खत्म हो जाता है, नो वैल्यू, मीनिंगलेस. नल एंड वाइड बोलते हैं. अ कॉन्ट्रैक्ट इज सेड टू बी वैलिड व्हेन इट सीजेस टू बी एनफोर्सेबल बाय लॉ. सीज, CEA, सीज का मतलब तोड़ना होता. सीज का मतलब क्या होता, तोड़ना होता. व्हेन इट सीजेस टू बी एनफोर्सेबल बाय लॉ. ठीक है. इलीगल क्या है, when the object or consideration is not legal, usko illegal contract bolte. All illegal contracts are void. Aur unenforceable contract kya hai, a contract was good in substance at the time of entering into a contract, but later on due to some technical problem it could not be possible to be performed. For example, aapne ek flat book kiya और अर्थक्वेक आया और बिल्डिंग कोलैप्स हो गया, तो एट द टाइम ऑफ एंटरिंग इनटू अ कॉन्ट्रैक्ट आपने बुकिंग किया है, जो भी आपका कॉन्ट्रैक्ट था इट वाज गुड. आपने एक हॉर्स परचेस किया, आप बोला कि कल मैं लूंगा उसको, एंड द हॉर्स डाइड. सो ये टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है. ठीक है. अभी ऑन द बेसिस ऑफ फॉर्मेशन, तो फॉर्मेशन को एफ से याद करने का. EIQ. Is express contract which may be expressed in words or in writing. Implied which is conferred through the conduct of parties. जो हम ATM का transaction करते हैं ना, ATM का insert करेंगे, pin डालेंगे, withdraw करेंगे. ये implied है, which is inferred through the conduct of party. Quasi contract which is created by law. Like in case of minor contract. अब परफॉर्मेंस में BU E² कितने लोगों ने BU भंडारी का नाम सुना, पुणे में उनका होंडा का शोरूम है. कितने लोगों ने E² थिएटर का नाम सुना. तो ये इसका लॉजिक है. BU भंडारी E² B फॉर बायलेटरल कॉन्ट्रैक्ट, U फॉर यूनिलेटरल कॉन्ट्रैक्ट, E फॉर एग्जीक्यूटेड कॉन्ट्रैक्ट एंड एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट. अभी परफॉर्मेंस में क्या है कि जब ओनली वन पार्टी इज रिक्वायर्ड टू फुलफिल हिज और हर पार्ट ऑफ ऑब्लिगेशन, उसको यूनिलेटरल, यूनि मतलब वन होता है, मतलब दो होते. व्हेन बोथ ऑफ द पार्टीज आर रिक्वायर्ड तो उसको बायलेटरल बोलेंगे. एग्जीक्यूटेड कॉन्ट्रैक्ट मींस व्हेन बोथ हैव फुलफिल देयर पार्ट ऑफ ऑब्लिगेशन. एंड एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट, एटलीस्ट वन पार्टी इज रेड टू फुलफिल हिज और हर पार्ट ऑफ ऑब्लिगेशन. मैं फिर से एक्सप्लेन करूंगा उसको. बायलेटरल कॉन्ट्रैक्ट मतलब क्या होता, कि जब दोनों पार्टी को अपना पार्ट ऑफ ऑब्लिगेशन करना पड़ता है. आई वॉन्ट टू पे एंड यू वॉन्ट टू सप्लाई मी रॉ मटेरियल, सो आई नो आई विल पे एंड यू विल प्रोवाइड, दोनों को काम करना पड़ेगा, उसको बायलेटरल कॉन्ट्रैक्ट. यूनिलेटरल, ओनली वन पार्टी इज रिक्वायर्ड टू फुलफिल पार्ट ऑफ ऑब्लिगेशन. मैंने पैसे दे दिया, आई हैव पेड, बट सप्लायर हैज नॉट स्टिल सप्लाइड, माय पार्ट इज फिनिश, आई हैव पेड, लेकिन सप्लायर को उसका सप्लाई करना बाकी है, उसको बोलते हम यूनिलेटरल. ओनली वन पार्टी इज रिक्वायर्ड टू फुलफिल इस पार्ट ऑफ ऑब्लिगेशन. अभी उसके अंदर क्या है, एग्जीक्यूटरी भी उसके जैसा ही है. ओनली वन पार्टी इज रिक्वायर्ड टू फुलफिल इस पार्ट ऑफ ऑब्लिगेशन. एंड एग्जीक्यूटेड व्हेन बोथ ऑफ द पार्टीज हैव फुलफिल देयर पार्ट ऑफ ऑब्लिगेशन. आई हैव पेड एंड सप्लायर हैज प्रोवाइडेड मी द रॉ मटेरियल. ठीक है. इसके बाद में ऑफर है, ऑफर का सेक्शन 2A है. ऑफर के टाइप्स यहाँ पे दिए हुए. अब इसको आप लोग याद भी कर सकते, कैसे याद कर सकते हैं. देयर आर टू पॉइंट्स फ्रॉम एस, थ्री पॉइंट्स फ्रॉम सी.
S, 2 points from C, SCC. कितने लोगों को मालूम है आप लोग 10 को SSC लिखते हैं, SSC. So S square CC, S square specific standing, CC cross counter. आपके 4 point हो गए, आपका EI बचता सही. तो types of offer, इसको game learning में आप जोड़ सकते हैं कि मैं 10 के अंदर हूं और मुझे किसी ने offer किया. You know what is game learning theory? Game learning theory में हम लोग कुछ fun activity करते हैं उसको याद करते. कैसे याद करना? This is a technique. अभी normally आप क्या करते हैं? Express contract, implied contract, फिर भूल जाते हैं मैंने क्या पढ़ा. मैं क्या बोला? S, SSC भी आप बोल सकते हैं. SSC, S means specific offer. Again a standing offer and C for cross offer. ठीक है आप सीखो, आप टू भी कर सकते. C से दूसरा है काउंटर ऑफर. तो S S C C इसको ऐसे याद करना. S S C C I E. कितने लोगों को ये मेथड अच्छा लगा पढ़ने का? बहुत लोग आप लोग ऑलरेडी करते भी होंगे ऐसा. जब भी मैं आपको बोलूंगा टाइप्स ऑफ ऑफर, आपने याद करने का, मैं 10th स्टैंडर्ड में था एसएससी. फिर बोलेंगे एस एस सी सी आई ई. कितने लोगों ने अपने बुक में लिखा एस एस सी सी आई ई? उसका जो लॉजिक है वो है आपका 10th स्टैंडर्ड. वेरी गुड. आपका 10th स्टैंडर्ड जो है वो उसका लॉजिक है, वो है टाइप्स ऑफ ऑफर. अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन आता है टाइप्स ऑफ ऑफर, आपके दिमाग में आना चाहिए मैं 10th क्लास में था, 10th आया एसएससी, एसएससी आया एस एस सी सी मैं और यानी आई और ई. ठीक है आप लोग इसको फॉलो सकते. आई 10th SSC. ठीक है उसके बाद में CE. ठीक है आप लोग सब कुछ याद कर सकते. फिर बोले यस एम आई ऑडिबल? यस सर. यस सॉरी बीच में मुझे थोड़ा सा इंटरप्शन हो गया नेटवर्क का. अगर ऐसा हुआ तो कोई प्रॉब्लम नहीं, यू हैव टू बी ऑनलाइन. यस सर. यस सर. यस सर. यस सर. कितने लोगों को मेरा ये मेथड अच्छा लगा कि सर थोड़ा सा एक लॉजिक लगा के आप लोग करेंगे? मी सर. इट विल हेल्प यू टू प्रिपेयर फॉर योर एग्जामिनेशन. मेरे लेक्चर में आप रोज कुछ ना कुछ नई मेथड सीखेंगे. यू विल लर्न सम मेमोरी टेक्निक. ठीक है एक थोड़ी देर और हम कंटिन्यू करेंगे अपना टॉपिक का कुछ पार्ट और लेते हैं. ठीक थैंक यू वेरी मच. ठीक बाकी मेरा साउंड क्लियर है पूरा? यस सर. थैंक यू वेरी मच. ठीक है इसका आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेना है. मैं आपको पीटी शेयर करूंगा.
अच्छा मैं आपको पीडीएफ शेयर कर वाला हूँ, फिर भी मैं आपको बोल रहा हूँ लोग इसका स्क्रीनशॉट लो. कैन एनीबडी, आई एम गोइंग टू शेयर यू पीपीटीज, बट स्टिल आई एम आस्किंग यू टू राइट एंड टू टेक द स्क्रीनशॉट. सो मेमोरी टेक्निक में एक चीज इंपॉर्टेंट है, वो है आपका इन्वॉल्वमेंट. आपका इन्वॉल्वमेंट, जितना आपका इन्वॉल्वमेंट रहेगा उतना आपको अच्छे से याद रहेगा. आपने रीड किया, आप सिर्फ स्क्रीनशॉट लिया, स्क्रीनशॉट लिए तो इसलिए आपने, आप जब भी देखेंगे फोटो आप देखेंगे, यू राइट समथिंग आपका इन्वॉल्वमेंट. ठीक है, ओके, थैंक यू वेरी मच. तो ये थोड़ा सा आप लोग मेथड अपना पढ़ने का चेंज करेंगे, सो इट विल हेल्प यू टू क्रिएट इंटरेस्ट इन योर स्टडीज. अपना सबसे बड़ा प्रॉब्लम इंटरेस्ट का है. तो इंटरेस्ट आपका कब होगा? व्हेन यू विल मेक योर लर्निंग इंटरेस्टिंग. और लर्निंग इंटरेस्टिंग कब होगा? व्हेन यू यूज सम इंटरटेनमेंट मेथड. जैसे कि मैंने आपको बोला कि ऑफर के टाइप्स क्या है, तो ऑफर बोला तो आपको 10th क्लास में याद आना चाहिए कि मुझे 10th में ऑफर मिला था. तो आपको आई याद आएगा, एस एस सी याद आएगा, आई एस एस सी, आपके चार पॉइंट हो गए. मैंने आपको बोला सी से एक और है, तो कितने सारे अपने पॉइंट्स मेमोरी में हेल्प होता अपने, ये चीज आपको सीखना है. उसके बाद दूसरी चीज मैंने आपको मेथड जो पढ़ने का बताया वो कीवर्ड्स मेथड बताया. क्या बताया? अभी आपको एक्सप्रेस ऑफर जो है ना उसके आगे वर्ड्स ऑब्लिक राइटिंग ऐसा लिखना है. दो वर्ड से आपको एक पैराग्राफ लिखना है. द ऑफर विच मे बी एक्सप्रेस्ड इन वर्ड्स और इन राइटिंग इज कॉल्ड एज एक्सप्रेस ऑफर. जितना कम आप मेमोरी पे लोड देंगे उतना ज्यादा चांसेस से आपको याद आए. जितना ज्यादा लोड देंगे, जितना ज्यादा रीड करेंगे उतना एग्जाम में कम याद आएंगे. तो आज से आपको एक मेसेज फॉर्मूला लेना है, कम. आपका जो नोट्स बनेगा वो मिनिमम क्वांटम में रहेगा, एकदम कम क्वांटिटी में. जैसे कि आपने एक पेर एक ये जो लिखा इसका जो एक्सप्लेनेशन है उसके सामने आना चाहिए. एक्सप्रेस के आगे क्या लिखेंगे आप? वर्ड्स राइटिंग. इम्प्लाइड में क्या बोलेंगे? कंडक्ट ऑफ पार्टी, विच मे बी इन्फर्ड थ्रू द कंडक्ट ऑफ पार्टी. उसके आगे आप एटीएम भी लिख सकते. स्पेसिफिक ऑफर के आगे लिख सकते स्पेसिफिक पर्सन. द ऑफर विच मे बी ऑफर टू द स्पेसिफिक पर्सन ओनली एंड दैट ऑफर इज एक्सेप्टेड ओनली बाय दैट पर्सन नॉट बाय अदर पर्सन. जनरल ऑफर, general people. The offer which may be made to the public at large and anybody person, anybody from the general public can accept. Specific may only that specific person. Cross offer, when both of the parties use offers to each other without ignorance of giving offer to each other. A ne bola B ko, I want to sell car 4 rupees 1 lakh. B ko. बी ने, ए ने बी को व्हाट्सअप किया, बी ने ए को मैसेज किया और उनको मालूम नहीं था कि ऑलरेडी वन पर्सन इज गिविंग ऑफर टू द अनदर पर्सन. उसको क्रॉस ऑफर, लेकिन सेम थिंग इन द सेम सेंस, सेम मैनर. ये वैलिड तरह से नहीं होता क्योंकि इट शुड बी इनिशिएटेड बाय वन पर्सन. काउंटर ऑफर, रिजेक्शन ऑफ ओरिजिनल ऑफर. काउंटर ऑफर मतलब क्या होता? रिजेक्शन ऑफ ओरिजिनल ऑफर एंड इश्यू ऑफ फ्रेश ऑफर. अब मैंने बोला आई वॉन्ट टू सेल दिस माउस 4 rupees 400. बी को, बी ने बोला सर 400 नहीं 300 का दो. मैंने ऑफर किया था 400 का, बी ने उसको कैंसिल कर दिया, रिजेक्ट कर दिया. और बी ने मुझे ऑफर किया कि सर 400 का नहीं, मुझे 300 का दीजिए. तो उसको काउंटर ऑफर बोलते. क्या बोलते? कैंसलेशन ऑफ ओरिजिनल ऑफर एन इश्यू ऑफ फ्रेश ऑफर. इसका कीवर्ड्स क्या आएगा? कैंसल
और न्यू, ये दो वर्ड इसके कीवर्ड्स, दो वर्ड इसके कीवर्ड्स। समझ में आया कि नहीं आया? अभी दो वर्ड कौन से है, कैंसल और दूसरा वर्ड न्यू। आप बोलेंगे सर ये दो वर्ड से एक पैराग्राफ लिख सकते क्या? यस, लिख सकते। आपको यही मेरे लेक्चर से सीखना है, ठीक है? जितने भी मेरे स्टूडेंट यहाँ पर बैठे हैं, आपको नई चीज सीखने मिलेगी बेटा। वो ये चीज सीखने मिलेंगी कि अपने नोट्स कैसे बनाना, दिस इज ए स्किल। और एग्जाम के एक दिन पहले आपको अपने नोट्स में से पढ़ना है, ना ही के बुक में से पढ़ना है। आज के बाद से कितने लोगों को समझ में आया, कितने लोगों को समझ में आया कि आपको अपने पर्सनल नोट्स में से पढ़ना है, ना ही कि आपको रेगुलर नोट्स जो नोटबुक आती उसमें से एग्जाम के एक दिन पहले नहीं पढ़ना। तो आप लोग एक रीडिंग, दो रीडिंग, तीन रीडिंग, फोर टाइम्स, उसके बाद आपको नोटबुक जो आपका पर्सनल नोटबुक है वही हमेशा पढ़ना है रिवीजन के लिए, आपको टेक्स्ट बुक से नहीं पढ़ना है। वेरी गुड। स्टैंडिंग ऑफर किसको बोलते हैं? स्टैंडिंग ऑफर, स्टैंडिंग ऑफर इज द ऑफर विच इज मेड ओपन टू द पब्लिक एट लार्ज, विच इज मेड पब्लिक एट अ लार्ज, विच इज कंटिन्यू फॉर अ स्पेसिफिक पीरियड एंड आफ्टर दैट इट कम्स टू एन एंड। मतलब आप बोलते ना ऑफर वैलिड अप टू 31st मार्च, 31st दिसंबर, दिसंबर के बाद 31st के बाद वो वैलिड नहीं रहने वाला। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, ओके। इस तरह से आपके टाइप्स ऑफ ऑफर्स है। आई एम अगेन शेयरिंग माय स्क्रीन। इसके बाद में क्या है, ये सब उसका एक्सप्लेनेशन है, उसके रूल्स है ऑफर के। ठीक है, आप लोग पढ़ो इसको, मैं थोड़ा सा इसको स्किप करता हूँ। आई विल शेयर माई PPT विथ यू, डोंट वरी। अभी एक्सेप्टेंस का उसने बोला गया, व्हेन अ पर्सन मेड अ प्रपोजल टू अनदर, टू हुम प्रपोजल इज मेड, इफ प्रपोजल इज असेंटेड देयर टू, इट इज कॉल्ड एज एक्सेप्टेड और एक्सेप्टेंस। असेंटेड मतलब वो चीज को मान लेने का, हाँ बोलने का। ठीक है, उसके बहुत सारे लीगल रूल्स है, आप लोग पढ़ो इसको। जो एसेंशियल एलिमेंट्स है उसके, जैसे ये कंसिडरेशन किसको बोलते हैं, समथिंग इन रिटर्न, सेक्शन 2D। व्हेन एट द डिजायर ऑफ द प्रोमिसर और प्रोमिसी और एनी अदर पर्सन हैज डन और एब्सटेंड फ्रॉम डूइंग, एब्सटेंड मतलब वो काम करने से रोकना, और डज और एब्सटेंस फ्रॉम डूइंग और प्रोमिसेस टू डू और एब्सटेंस फ्रॉम डूइंग सच एन एक्ट और एब्सटेंस और प्रोमिस इज कॉल्ड एज कंसिडरेशन। जैसे कि मैंने बोला आपको कि I want to sell my computer to Mr. B for rupees 1 lakh. So B ने yes बोला तो accept हो गया। B को laptop मिलेगा या computer मिलेगा मेरा, जो भी था, और मुझे library। So this is something in return, consideration। ठीक है, उसके बहुत सारे legal rules हैं, उसके exceptions भी हैं। ये कुछ जगह पे consideration नहीं भी रहा तो contract valid रहता। ठीक है, कैपेसिटी ऑफ पार्टी हमने देख लिए, थोड़ा सा रिवीजन है उसका PPT का। माइनर किसको बोलते हैं, उसे कुछ केस लॉज है जिसे आई एम नॉट गोइंग टू डिस्कस। अनसाउंड माइंड किसको बोलते हैं, इस तरह से आपका PPT है वो, आई विल शेयर द PPT। इसके अलावा भी डिस्चार्ज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है, आप लोग उसको स्टडी करो। डिस्चार्ज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट किसको बोलते हैं, डिस्चार्ज मतलब होता है व्हेन द कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशनशिप कम्स टू एंड, डिस्चार्ज कॉन्ट्रैक्ट। तो आज का होमवर्क है आपका, होमवर्क लिख लिया आपका, होमवर्क लिखना है आपको। एसेंशियल एलिमेंट्स ऑफ अ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नंबर 1 ये दिया मैंने आपको। नंबर 2 आपको मैं दे रहा हूँ,
discharge of contract and methods. Discharge of contract and methods. See, आपको अपने handwriting में लिखना है. I will share to submit your assignment. ठीक है. इस तरह से आपका पहला टिक है. हम लोग break आएगा तो हम then we'll see इसका revision किस तरह से हम लोग कर सकते. अभी क्वेश्चन मैं रिपीट करता हूँ. आई विल आल्सो गिव क्वेश्चन ऑन योर ग्रुप. आपका मैं असाइनमेंट लिख के दूंगा आपको. आप टेंशन मत लो. आपको मैं लिख के दूंगा. अभी मैं थोड़ा सा स्टूडेंट लोगों को बोलने का मौका दूंगा. मैं जिसको बोलूंगा मैं ऑडिबल. Yes, sir. आज के लेक्चर में आपको क्या सीखने मिला तो हम एक दो तीन स्टूडेंट लोगों से फीडबैक लेंगे और आज का लेक्चर खत्म करेंगे. ठीक है. तो मैंने आपको ब्रेक नहीं दिया. नहीं तो ब्रेक देके मैं और कंटिन्यू कर सकता था इसको. मैं सबसे पहले जिसको बोलूंगा वो अनम्यूट करने का. बाकी लोगों ने म्यूट पे रहना है प्लीज. श्वेता. Yes, sir. हमारे को होस्ट. I hope you attended the full session. Yes, yes, sir. So what was new? What was new to learn? And what points you would like to highlight? Ye aaj ke lecture mein kya acha tha? Okay, sir, first of all, the shortcuts which you taught us today to, you know, by heart the all the answers, that was nice. And the way you were explaining the session was really nice. So this is what I liked. So I understood each and every point what you told us. Thank you very much. Thank you. मेरे दूसरे कोस्ट हैं शहबाज. मैं दूसरे लोगों को मौका दूंगा. हम तीन चार लोगों से बात करेंगे. Yes sir. Yes sir. First of all, I have to say that sir, the terms of rules what easy to learn all over syllabus. Okay. And second thing, I learn about this new topic about the agency limit of contracts and a minimum are the two parties and consideration capacity of contract and free constant and legality of possibility and warranting a registration of contract. Okay sir. And next thing I studied about that the contract types valid and voidable and legal contract and unenforceable contract. And third one is that the types of offers. Okay sir. There are the some offers. For example, you taught rules about that like a tent SEC. Okay sir. That is a very beneficial for learn easily. Hello. Yes, please continue. Yes, sir. And second and fourth thing is that we learned today a new thing about agency limits of valid contract under section 10. ओके सर. सॉरी मैं थोड़ा बाहर चले गया था. एक कॉल आ गया था बीच में. यस सर. नो प्रॉब्लम. हां चलो. थैंक यू. एक थोड़ा सा वापस रिपीट करो. कीवर्ड्स बोलो. स्किप कीवर्ड्स. ओके. कीवर्ड्स एजेंसी कीवर्ड्स. व्हाट सर. गिव योर फीडबैक यूजिंग कीवर्ड्स. ओके ओके. गो कीवर्ड्स में सेंटेंस नहीं बोलना है. वर्ड्स बोलना है. सिर्फ वर्ड्स. In words, okay, there are agential assessment. In my feedback, in my own word, there are the section 10. Or section 10 is a minimum. First of all, is minimum two parties. Second, offers and acceptance. Offer and acceptance being by the proposer, sir. And third was the agency. No, I just want to tell you, feedback आपको keywords में दे. अरे आधी class होने के बाद attend करी मैंने. देख सर एकदम. Yes, sir. Please unmute करो. फिर से unmute करो. There was some disturbance. Yes, sir, ये देखो कीवर्ड्स का मतलब होता. मैंने बोला आपको क्वेश्चन फर्स्ट अंडरस्टैंड क्वेश्चन के फीडबैक आपको कीवर्ड्स मेथड में देना है. तो आपको सेंटेंस नहीं बोलना है. ठीक है. आपको ऐसा बोलना है कि शॉर्ट लेक्चर मेमोरी टेक्निक. यस यस. एंटरटेनमेंट ऐसा. यस सर. यस सर. एंटरटेनमेंट एंड एसएससी यू दैट से फॉर अ टाइप ऑफ कॉन्ट्रैक्ट. ओके सर. Okay, thank you very much. Yes, sir. Thank you. Which other student, those who want to give their feedback. So, हम लोग थोड़ा उनको मौका देंगे. You can write in the chat box. आपको लगा ऐसा कि chat box में हम कुछ लिख सकते?
So I'll be more happy, more than happy. Sir, can I give the feedback? Yes, please. Today we learn about proposal, acceptance, promissor, consideration, agreement, contract, then essential elements in keywords, then types of contracts. In types of contracts, we learn about the key method, that is VIU, valid, voidable, void, illegal, unenforceable, VIU. Then divide method, we have rule, divide and void rule method, we have learned. Then we have learned about according to the formation, there is a three types, EIU. Then according to the performance, EU, B formula we have taken. Then types of offers, there are express offer, implied, special, general, cross, counter, standing. Then essential, then we have learned about acceptance, legal rules, consideration, legal rules. Contract, and this all, it is very beneficial for making a keyword matter, and it is very useful also. So, Sinana, thank you very much for your feedback. See, your appreciation in the form of feedback will definitely give us energy to work more for the students. कुछ लोगों के और feedback है तो मैं कुछ अगले लेक्चर में आप लोग का और फीडबैक लूंगा. मुझे कुछ लोगों के चैट बॉक्स में मैसेज आए दैट द लेक्चर वाज एक्सीलेंट, गुड, थैंक यू वेरी मच. मैं सब लोगों का नाम नहीं ले पाऊंगा, बट आई गॉट वेरी पॉजिटिव रिस्पॉन्सेज फ्रॉम दी स्टूडेंट्स, थैंक यू वेरी मच. आप लोग एक बार याद रखो कि वी हैव अरेंज दिस लेक्चर फॉर यू. समझ में आया कि नहीं आया?